हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आज आपको सिखाऊंगा कि हम एक वैक्यूम क्लीनर कैसे बना सकते हैं। तो वैक्यूम क्लीनर बनाने के लिए दोस्तों आपको चाहिए होगा एक इस तरह का जार को आपको कट कर लेना है ऐसे और ऐसे। फिर जो जार का नीचे वाला भाग है उसके अंदर इस तरह से बहुत सारे होल्स कर देने हैं। तो होल्स करने के बाद आपको एक नेट लेना होगा दोस्तों, इस तरह का, जो इसके ऊपर आ जाए, इसके अंदर ना घुसे, ऐसा चाहिए, इससे थोड़ा सा बड़ा मतलब। और फिर आपको चाहिए होगा एक पावर बैंक या तो फिर कोई चार्जर, एक USB जिसका आगे का जो पीस है वो ऐसे कटा हुआ हो, ब्लैक और रेड वायर चाहिए, बाकी दो होती है वो काट दीजिए। और फिर उसके जो कैप है, जो इसकी कैप है जार की, उसके ऊपर इस तरह से एक पाइप लगा दीजिए दोस्तों। फिर आपको एक चाहिए होगी सिर्फ एक मोटर। मेरे पास अभी कॉर्डलेस मोटर है, आपके पास कोई भी हो तो चलेगी दोस्तों। तो आइए चलिए बनाना स्टार्ट करते। तो दोस्तों अब आपको इस तरह से दो पीसेस लेने हैं जो इसके अंदर इस तरह से आ जाए और उसको मोटर के साथ चिपका देना है। मैं अभी आपको चिपका के बता देता हूँ और आपके साथ कंटिन्यू करता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसको इस तरह से चिपका दिया है। फिर ये वाला जो है इसके अंदर हमें बीच में जो सर्कल किया हुआ है उसके अंदर हमें स्टिक कर देना है। तो मैं आपको स्टिक कर देता हूँ और आपके साथ आगे वीडियो कंटिन्यू करता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको इधर चिपका दिया है। फिर आपको ये जो नेट है उसको भी इधर चिपका देना है। तो मैं चिपकाता हूँ और वीडियो कंटिन्यू करता हूँ इधर। फिर दोस्तों आपको मैंने ये चिपका दिया, आप देख सकते हैं। फिर ये जो है इसको साइड में रखते हैं और इसके ऊपर इस तरह से लगा देते हैं दोस्तों। फिर ये वाला जो है उसे इस तरह से चिपका देना है दोस्तों। तो मैं चिपकाता हूँ और आपके साथ तो आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने इसको चिपका दिया है और अब इसको इस तरह से इधर लगा देना है। फिर ये हमारा बन चुका है। और फिर ये जो USB केबल है इसका रेड में लगाना है इस तरह, और वाइट का ब्लैक में। तो इस तरह से ये हो जाएगा।